ପିଲାମାନେ ଆମେ ଆଜି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ସମଘନ ଏବଂ ଆୟତଘନର ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ ଏବଂ ଆୟତନ କିପରି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରାଯିବ ତାହାର ସୂତ୍ର ଏବଂ 5FA ଏ ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ପିଲାମାନେ ତୁମେମାନେ ଖାତା ଆଉ ପେନ୍ ରେଡ଼ି କରିଦିଅ ନୋଟ୍ କରିବା ପାଇଁ। ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିନ ଏବଂ ଲାଇକ୍ କରିନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦିଅ ଏବଂ ଲାଇକ୍ ମଧ୍ୟ କରିଦିଅ, କମେଣ୍ଟ କର, ସେୟାର କର, ଯେମିତି ଭିଡ଼ିଓ ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରେ ପହଞ୍ଚି ପାରିବ। ସମସ୍ତେ ବି ଲକଡାଉନ ଟାଇମ୍ରେ ପ୍ରିପେୟାର ହୋଇପାରିବେ, ବୁଝିପାରୁଛ। ଦେଖିବା ଫାଷ୍ଟ ଆଲୋଚନା କରିବା ତ ସମଘନ ଆୟତଘନ ଯେଉଁଟା ଦିଆଯାଇଛି, ଦେଖିବା ସମଘନ କାହାକୁ କହିବା ଆଉ ଆୟତଘନ କାହାକୁ କହିବା, ଏଇ ଦୁଇଟା କଥା ପ୍ରଥମେ ଆଲୋଚନା କରିବାର ଅଛି। ପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା ସମଘନ ଆଉ ଆୟତଘନ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ହେଲା। ଦେଖ ଆୟତଘନ କହିଲେ କ'ଣଟା, ଚିତ୍ର ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଆୟତଘନ କହିଲେ କେମିତି କହିଥିବ ଚିତ୍ର, ଏଇଭଳିଆ ଚିତ୍ର ଥାଏ ଆୟତଘନର। ଦେଖିପାରୁଛ ପିଲାମାନେ ଆୟତଘନ କଲେ ଏଇଟା, ବା ତୁମେ ଇଟା ଦେଖିଥିବ, ହେଲା, ଜୋମେଟ୍ରି ବକ୍ସ ଇଟା, ତୁମ ଇରେଜର ପେନ୍ ରବର ଯେଉଁଟା କହୁଛ, ପେନସିଲ୍ ଲିଭି ହେଉଛ ଯେଉଁଥିରେ, ସେଇଟା ସବୁ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଆୟତଘନକାର ଜିନିଷ ଅଟେ। ତ ଆୟତଘନର ଫିଗର ବେସିକାଲି ବୁଝିଲେ, ସମଘନ କଥା କହିଲେ ସମଘନ ମାନେ ସବୁଯାକ ବାହୁ ସମାନ ଥିବ, ଗୋଟେ ଲୁଡ଼ୁଗୋଟି କଥା କହିବା ଏଇଭଳିଆ ଥିବ, ସବୁଯାକ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ସମାନ ଥିବ, ତାକୁ କହନ୍ତି ସମଘନ। ବୁଝିପାରୁଥିବ ସମଘନ କାହାକୁ କହୁଛେ, ଆୟତଘନ କାହାକୁ କହୁଛେ, ନର୍ମାଲ କଥା ବୁଝୁଛେ ଆମେ। ଆୟତଘନ ଆଲୋଚନା କଲେ, ସମଘନ ଆଲୋଚନା କଲେ, ଚିତ୍ର ଦେଖିଲ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଆୟତଘନ ଏବଂ ସମଘନର ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ କିପରି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରାଯିବ, ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କିପରି ଆଉ ଆୟତଘନ କିପରି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରାଯିବ। ଦେଖ ଫାଷ୍ଟ କ'ଣ କରୁଛୁ ଆମେ, ଫାଷ୍ଟ ଦେଖିବା ଆୟତଘନର ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ। ପ୍ରଥମେ ଆୟତଘନ ଡ୍ର କରିବା, ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ ବୁଝିବାକୁ ଗଲେ ଦେଖ, ଯଦି ଆୟତଘନ ଏମିତି ଡ୍ର କରୁଛ ଗୋଟେ, ପିଲାମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆୟତଘନ ଏମିତି ଡ୍ର କଲେ, ହେଲା। ଆଚ୍ଛା ଦେଖ ଏଇଟା ହେଲା ଆୟତଘନ, ଯେଉଁ ଇଟା କହୁଛେ, ବୁଝିପାରୁଥିବୁ। ଯଦି ଦେଖ ମନେକର ଏଇ ବାହୁଟା, ଏଇ ଯେଉଁ ବାହୁଟାକୁ ଆମେ ଏ ଦେଇଦେଇଛେ, ଅଲଗା କଲର୍ ଦେଇଦେଉଛୁ ଗୋଟେ, ଏଇ ବାହୁଟାକୁ ଆମେ ଏ ଦେଉଛେ, ହେଲା। ଆଉ ଏଇ ବାହୁଟାକୁ, ଏ ଯେଉଁ ବାହୁ ଅଛି ତାକୁ ଦେଉଛେ ବି। ପିଲାମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିବ ଏ ପାଇଲେ ବି ପାଇଲେ, ମାନେ ଏଇଟା ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଖ, ଏଇଟା ହେଲା ଯଦି ଘର କଥା କୁହାଯାଉଛି, ଏଇଟା ଦେଖ ତଳଟା ହେଲା ଲମ୍ବ, ଏଇଟା ହେଲା ଇଏ ହେଲା ଲମ୍ବ, ବି ହେଲା ପ୍ରସ୍ଥ, ଆଉ ଏଇଟା ଦେଇଛେ ଆଉ ଗୋଟେ ରଙ୍ଗ ଦେଇଦେବା ଯଦି ସେଥିରେ ବ୍ଲୁ କଲର୍ଟା ଦେଇଦେବ, ଏଇଟା ହେଲା ଉଚ୍ଚତା କୁହନ୍ତି ଏଚ୍ ଏ ମନକୁ, ବା ଏଇଟା ସି ବି କହିପାରିବ ତୁମେ, ବୁଝିପାରୁଛ। ଆମେ ସି ନେବା, ହେଲା, ତା ଦୈର୍ଘ୍ୟକୁ ନେବା ଇଏ, ବୁଝ, ଆୟତଘନର ଦୈର୍ଘ୍ୟକୁ ନେବା ଇଏ, ପ୍ରସ୍ଥକୁ ନେବା ବି, ଆଉ ଉଚ୍ଚତାକୁ ନେବା ସି। ଏତିକି ନେଲେ ସେ ପଚାରିଛି, ବୁଝ, ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଏବଂ ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ। ଡାଇରେକ୍ଟ ସୂତ୍ର ମୁଁ କହିଦେଉଛି, ଦେନ୍ ଏହାର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କିପରି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରାଯିବ ଏବଂ ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କିପରି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରାଯିବ, ଆୟତନ କିପରି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରାଯିବ, ଯେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଗୋଟେ ସ୍ପେଶିଆଲ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆଉ ଗୋଟେ କରିଦିଆଯିବ, ହେଲା। ବୁଝିପାରୁଥିବ ପିଲାମାନେ, ଦେଖିବା ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ର, ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବ ଯଦି ଆୟତଘନର, ମନକୁ ନୋଟ୍ କରିଦିଅ। ଫର୍ମୁଲା ହେଉଛି ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ କଥା କହିଲେ, ଯଦି ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ ପିଲାମାନେ ବୁଝିପାରୁନ, ଘରର ଚାରିକାନ୍ଥ ଯେଉଁଟା ଆମେ କହିବା ହେଲା ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହେବ, ବୁଝିପାରୁଛ। ତ ଏଠି ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସୂତ୍ର ଆମେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା,
लिखा पार्श्वपृष्ठ सरी चलुनी लिखा जदि पार्श्वपृष्ठ तल क्षेत्रफल मुझ पार्श्वपृष्ठ तलर क्षेत्रफल सूत्र है जो कौन ना टू होल इंटू ए प्लस बी होल इंटू सी है कहार पाइल आयत घनर पार्श्वपृष्ठ तल क्षेत्रफल ये पाइले से हीपरिक आयत घनर समग्र पृष्ठ तल क्षेत्रफल लिखा जदि आयत घनर समग्र पृष्ठ तलर क्षेत्रफल लिखा टू होल इंटू कही स्पेशली सूत्रपाई आउट वीडियो कर दिजिव खाली आमर कौन कर फर्मूला बुझ फर्मूला मन रख एक्सरसाइज कसवा ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए है पिला बुझीपुर आयत घनर बाहर कले आम पार्श्वपृष्ठ तल एवं समग्र पृष्ठ तल आयतन कथा कहले मन को दर्घ्य गुणन प्रस्त गुणन उच्चता अर्थात सीटी कौन लिखिपर ना ए गुणन बी गुणन सी है ये वर्ग मीटर जा वर्ग एकक गुड़ा ये वर्ग एक ये भी वर्ग एकक ये जी घन एकक मन कथ घन एकक वर्ग जा वर्ग एकक लिखिपर को ये वर्ग एकक लिखा ये लिखा घन एकक बुझिपार पाने आम आलोचना करूचे समघन सरी आयत घनर पार्श्वपृष्ठ तल क्षेत्रफल सूत्र आलोचना कले आओ आयत घनर समग्र पृष्ठ तल क्षेत्रफल सूत्र आलोचना कले आयत घनर आयतन कथा आलोचना कले से देखा जदि समघन कथा कह बुझागे समघन कथा कहले समघनर केतटा पार्श्व अच्छे आम आलोचना आदि करवा ना छटा पार्श्व छटा पार्श्व हेले देख कौन कह के आलोचना करुचे चित्र माध्यम देश देख फाय चित्र अंकन कर गोटे समघन कथा कह पाने चित्र भले से बुझीपार सबुज बाहर दीर्घ सामान यदि कहो बुझ जो कहटी समघनर कौन पार्श्वपृष्ठ तल निर्णय करवा तो ये समघनर पार्श्वपृष्ठ तल सूत्र हूँ कौनटा मनक चार गुणन बाहूर स्क्वायर है ये कहले बाहू यठार मन कह चार गुणन बाहूर स्क्वायर मुझे स्पेशल सूत्र बुझाप आउट स्वतंत्र वीडियो करदेवि है ते समग्र पृष्ठ तलर क्षेत्रफल फर्मूला हम मन रख समग्र पृष्ठ तलर क्षेत्रफल फर्मूला हूँ छटा पार्श्व ले कौन जो ना छ गुणन बाहूर स्क्वायर एवं आयतन कथा कह बाहू गुणन बाहू बाहूर मनक बाहूर क्यू पकड़े आम समघनर आयतन पाई है कहजि हाँ गोटे छाड़ जा पूर्वर जो आयत घनर बुझ आगे कह आयत घनर कर्ण के आयत घनर यहाँ नुह आयत पूर्व जो कहते आयत घनर कर्ण जो कहो तार फर्मूला हूँ मनक ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर वर्गमूल है मुझे बारंबार कहूँ भाई सूत्र बुझाप स्वतंत्र वीडियो कर दिजिव देन ये समघन कहो समघनर कर्ण बाहर करने फर्मूला है रूट थ्री इंटु ए है यह सब सूत्र नोट कर दि बर्तमान जो एक्सरसाइज को है तो जदि सूत्र बुझाप चाहू देन आउट जो वीडियो छड़ा हे सब भले से देख बुझ ना सूत्र प्रैक्टिस कर देन एक्सरसाइज को आस है देखा फास्ट जो क्वेश्चन दि जाए भल से बुझा चेस्टा कर कौन सब क्वेश्चन दि जाए ना गोटे आयत घनाकार वस्तुर भूमिर दैर्घ्य को उच्चता उच्चता को भूमिर दैर्घ्य ने यार समग्र पृष्ठ तलर कि परिवर्तन हो बुझ आगे कौन कह भूमिर दैर्घ्य को उच्चता अर्थात जदि आम भूमिटा नौचे बुझ मैं तो देखिए कौन भूमिर दैर्घ्य को उच्चता ना आज भूमिर दैर्घ्य को आम कौन नौ नर्माली दैर्घ्य तो कह पाने चित्र भल से देख सरी लिखुच मन का दैर्घ्य जोड़ कह जी दैर्घ्य कथा कहु देख कौन कह दैर्घ्य तो कहु मन कर लिखुचे दैर्घ्य के नर्माली भूमिर दैर्घ्य ये नौचे है प्रस्त को नौचे कौन
कही प्रस्थ को ना बी नहीं बी एकक लिख उच्चता को नौचे सी ये नि से कह भूमि दैर्घ्य को उच्चता ना माने ये जे सी आ जगार दैर्घ्य को ये न नहीं ना कौन ना सी आ उच्चता को सी न नहीं ना ये हेले कौन परिवर्तन होले से देख प्रथम जो आम कि नहीं ना प्रथम सूत्र कौन पाई देख लिखा देख टू पाई फर्मूला कार पाई समग्र पृष्ठतल पचार हाँ तो समग्र पृष्ठतल फर्मूला कौन पाई ना ए टू होल इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए यह देखिपार से कहे आम कौन करा ना ए जगार सी ना सी जगार ए ना बुझ टू जो दि जाए ए जगह के लिखेना सी देपर है बी अच्छी बी को बी लिखिले सी जगह के लिखेना ए लिखा पढ़ी पार बुझी पार तेन सी जगार ए लिखा आ जगार सी लिखा ये उल्टा करवा कौन मूल्य बदलू देख ताल ना टू होल इंटू एक बी सी होगा बी सी प्लस ए बी प्लस सी ए तला मूल्य यदि बदल साइज के लिखीद टू होल इंटू देख फास्ट लिखिया ए बी तापर बी सी बी इ नुह बी सी है गार बड़ी बाजी देन है सी सी ए देख ये जहाँ ए लाइन जहाँ ए लाइन टा से ना ना तेल से पचार मूल्य किसी परिवर्तन हो कि देख ना किसी परिवर्तन हो ना है देखा बी नंबर क्वेश्चन आंसर भल से बुझा चेष्टा कर बी नंबर दि जाए कार्डबोर्ड निर्मित ढांकुणी ना ढांकुणी ना मैंने आमर टोटाल है समघन हो कि आयत घन हो कईटा पार्श्व रोचना पाँच सरी छटा पार्श्व जेहेतु ढांकुणी ना मैंने क्वेश्चन देख ढांकुणी ना मैंने कौन होगा ऊपरटा ना मैंने पाँचटा पार्श्व होगा प्रत्येक बाहू दे के प्रत्येक बाहू छः सेंटीमीटर हेल्ले व्यवहूत कार्डबोर्ड क्षेत्रफल के मान समग्र पृष्ठ तल जो बाहर करेतु ढांकुणी ना यहाँ होगा कौन अट मन कह छा पार्श्व गोटे पार्श्व ना ताको आम कौन तेल ये पाँचटा पार्श्व होगा तो ये एठार लिखो मनोक्त यही केस्रे समघनर पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल के सरी समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल जो आम लिखा फर्मूला लिखा पाँच गुणन बाहूर स्क्वायर बुझ पार्छ पे पाँच गुणन बाहू जे के पाइले बाहू पाई के छर स्क्वायर आपको समाधान कला गुणाण कर जहाँ फिर से तुम उत्तर हो बुझिपार्थ एक नंबर दुटा कले आम ता परवर्त क्वेश्चन देखिया सी रे क्वेश्चन जहाँ दिखाई भल से देख से कह एक आयत घनर भूमि परिसीमा भूमि कथा कहले बुझागे भूमि परिसीमा दे उच्चता दे पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्र अच्छा भूमि परिसीमा कथा कह चित्र आम आलोचना करवा चित्र करवा पिला माने चित्र देखी पार भूमिटा कहले देखी पार अलग कलर दे दूँ भूमिटा कहले जगह कौन कौचे दीदी गार मज देख एला भूमि एतिकर परिसीमा दे अर्थात तल भूमिटा हो कौन निश्चिंत भावे यहाँ आयत एक आयत चित्र आयतकार क्षेत्र हो भूमि परिसीमा तेज आयत चित्र परिसीमा देता के मन कर दुटा बाहू जो नहीं चला ये यहाँ नहींचे बी नहीं चल ये यहाँ नेल बी जदि नौ तर परिसीमा पाए फर्मूला हूँ कौन दुई युक्त दुई गुणन कौन सरी टू होल इंटु दर्घयुक्त प्रस्थ बा दे चिठी टू होल इंटु ए प्लस बी एतिक के बुझ एतिक दे देची बाईस देखी पार्थ पे कत बाईस है बाईस तापर भले से देख तापर आउ कौन देपर दे उच्चता देला उच्चता आम क्यों अखर नहींचे ना उच्चता को सी अखर नहींचे बुझ पार्छ पे उच्चता को आम नौचे सी अखर सी रूल्य के सी रूल्य दे के ना पंदर बुझ पार्थ पे सी रूल्य पंदर तो आम आधार परिसीमा
बा भूमिर परिसीमा यक पाईगले है तो पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल पचास केमी निर्णय करवा तो आम जाने पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल फर्मूला कौन कि पे पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल ना लिखिपर फर्मूला जाच ए टू होल इंटु ए प्लस बी होल इंटु सी बाच एन हो जोटा टू ए प्लस बी रूल्य दे चार के बस इंटु सी सी रूल्य के पंदर आपको गुणाणी कले जहाँ पाइब से तुम मानकर आंसर पाइज बुझिपार पे मैंने परवर्ती क्वेश्चन देखा देख एक समघनर समग्र पृष्ठतल दे तो समघनर समग्र पृष्ठतल पाइबा सूत्र कौन कि समघनर समग्र पृष्ठतल देते दुईश षोह तो समघनर समग्र पृष्ठतल पाइबा सूत्र जाणीचे छः गुणन बाहर स्क्वायर छः गुणन बाहर स्क्वायर मान छः गुणन ए रक्वायर के दुईश षोह पे बुझिपार थोड़े पचार कौन बाहर दैर्घ्य मान ए रक्वायर आम लिखिपर दुईश षोह बाय छः छः छत्तीस देख छतीस अठर छः छत्तीस तेल ए रूल्य के छत्तीस वर्गमूल केते पाइले ना छ आंसर लिखा है छ बुझिपार छ मीटर लिखिपार छ मीटर है जो आंसर परवर्त क्वेश्चन आसवा देख एक आयत घनर पार्श्वपृष्ठतल क्षेत्रफल दे भूमि परिसीमा देखे उच्चता केते अच्छा भूमि परिसीमा पूर्व जन करते भूमि परिसीमा कहे कौनटा दे पाने कह देखा भले से देख भूमि परिसीमा फास्ट दे कौनटा लिखे यहाँ को ना टू होल इन टू ए प्लस बी देती के चौबीस एतीक तो दे पार्श्वपृष्ठतल सर्ट लिखुच आम पार्श्वपृष्ठतल पे देखिपार पार्श्वपृष्ठतल लिखिपर देते तीन सौ छत्तीस वर्ग मीटर है तो पार्श्वपृष्ठतल फर्मूला ये कौन ना मोर लिखिपर टू कही आलोचना करू होल इंटु टू होल इंटु ए प्लस बी होल इंटु एच एच एटे सी एतिक मूल्य के तीन सौ छत्तीस कितक मूल्य देचे के चबीस पाई सारी ताले चबीस गुणन सी आम लिखिपर तीन सौ छत्तीस ताले सी रूल्य के छत्तीस बाय चबीस पे बुझिपार हरब जहाँ बाहर से तुम मानकर कौन हम आम पाइज उच्चता के उच्चता आयत घनर उच्चता पाइज परवर्त क्वेश्चन देखा एफे को से कौच देख ये ये एकक बाहू विशिष्ट तीनोटी समघन को एपरी भाव सजाई पखापाखी रखाला जे उत्पन्न घन वस्तुटे एक आयत घन हो तेब से आयत घनर समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल निर्णय कर बुझिपार पे मैंने कौन कर चित्र तुम निजे फिल कर कौन करनिटाक समघन अच्छे बुझ तीन टाक समघन को एकाठी रखि दि जाए पखापाखि रखि दि जाए जहाद्वर कि एक आयत घन परिणत हो चित्र करवा देख ये गोटे आयत घन कथा कहुचे एमतीका बुझिपार आउट आयत घन एमतीका अच्छे लगे आउट आयत घन एमतीका अच्छी लगे तो ये से पचार आयत घनर समग्र पृष्ठतल तेरे आयत घन दैर्घ्य जे के कह दैर्घ्य जे के मनक दैर्घ्य के लिखिपर दैर्घ्य जे के लिखा बा एले लिखा से जगह एले लिखा के देख तीन टाक बाहू मिशुच ये युक्त ये तीन टाक बाहू मिशी मत दैर्घ्य पाइल थ्री ए प्रस्त कहले प्रस्त जगह बी नहीं मनक प्रस्त जी बी नहीं सीटा कौन हो प्रस्त कह से बी रॉरी ए रखिपर तो ये जोटा कहला प्रस्तर के
ଥିଲା ବି ଥିବ, ବୁଝିପାରୁଛ ସରି ଏ ଥିବ, ଆଉ ଉଚ୍ଚତାକୁ ନେଇ ତୁମେ କିଏ ନେବ, ଉଚ୍ଚତାକୁ ଏଚେ ନିଅ, ଏଚେ କଲେ କେତେ ଥିବ, ନା ଏଚେ ସେ ଏ ରହିବ, ହେଲା। ତା ଫର୍ମୁଲାକୁ ଯଦି ଆମେ ଏଇଟା ସାଇଜ୍ କରି ଲେଖିଦେବା, ମନେକର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହେଲା, ଆମେ ଏ ଏଲ୍ ଏ ବି ଏଚ୍ ଯାକେ ନେଇ ଦର୍ଶାଇବା, ତା ଫର୍ମୁଲା ହେଇଯିବ ଟୁ ହୋଲ୍ ଇନ୍ଟୁ ଏଲ୍ ଏ ବି, ସେଠି ଲେଖିଥିଲେ ଏ ବି ଲେଖିଥିଲେ, ଏ ବି ଯାହା ଏଲ୍ ଏ ବି ସେଇଆ, ମନେକର ବି ଏଚ୍ ଏ ଯାହା ବି ସି ସେଇଆ, ପୂର୍ବରୁ ଲେଖିଥିଲେ ବି ସି ବୋଲି, ତାପରେ ଏଠି ଏଲ୍ ଏ ଏଚ୍ ଏ ଯାହା ସେଠି ସି ଏ ସେଇଆ, ଏଲ୍ ଏ ଏଚ୍ ଏ ଲେଖିଲେ ହେଲା। ପିଲାମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିବ ଟୁ ହୋଲ୍ ଇନ୍ଟୁ ଏଲ୍ ଏ ଏଚ୍, ଏଲ୍ ଏର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ପାଇଛ, ନା ଥ୍ରୀ ଏ ଇଣ୍ଟୁ ଏଚ୍ ଏ ସରି ଏଲ୍ ଏ ବି ଯେଉଁଟା ପାଇଛ, ବିର ମୂଲ୍ୟ ହେଲା ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏଚ୍ ଏ, ବିର ମୂଲ୍ୟ ହେଲା ଏ ଆଉ ଏଚ୍ ଏର ମୂଲ୍ୟ ବି ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏଲ୍ ଏ ଏଚ୍, ଏଲ୍ ଏର ମୂଲ୍ୟ ହେଲା ଥ୍ରୀ ଏ, ପିଲାମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଆଉ ଏଚ୍ ଏର ମୂଲ୍ୟ ହେଲା ଏ ଏତିକି। ଆକୁ ସମାଧାନ କରିବ ଯଦି ଟୁ, ଏଇଟା ହେଲା କେତେ ନା ଥ୍ରୀ ଏର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଏର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀ ଏର ସ୍କୋୟାର, ଏଇଟା କେତେ ହେଇଯିବ ଦେଖ, ତିନି ତିନି ଛଅ ଏକ ସାତ, ସାତ ଦୁଇଟା କେତେ ହେଲା ନା ଚଉଦ ଏର ସ୍କୋୟାର ହେଇଯାଉଛି, ଦେଖିପାରୁଛ ଏତିକି ଲେଖିପାରିବ, ଏତିକି ବର୍ଗ ଏକକ, ଏତିକି ବର୍ଗ ଏକକ। ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଆସିବା, ଜିରେ ଦେଖ ଦୁଇଟି ସମଘନର ଆୟତନର ଅନୁପାତ ଦେଇଦେଇଛି ହେଲା, ତେବେ ସେମାନଙ୍କର ବାହୁର ଅନୁପାତ କେତେ, ଦେଖିବା ଆୟତନର ଅନୁପାତ ଦେଇଦେଇଛି ମାନେ କ'ଣ କରାଯିବ କେମିତି ହେଲା। ତ ଆୟତନ ଦେଇଦେଇଛି ଲେଖିବା, ପ୍ରଥମ ଆୟତନ ଏମିତି ଲେଖିପାରିବା, ପ୍ରଥମ ପିଲାମାନେ ଦେଖ ପ୍ରଥମ ଆୟତନ ଲେଖିବା, ଯଦି ପ୍ରଥମ ସମଘନର, ପ୍ରଥମ ସମଘନର ଆୟତନ ବିଭକ୍ତକ ଦ୍ୱିତୀୟ ସମଘନର ଆୟତନ ଲେଖିବା କେତେ ଦେଇଛି ନା ଆଠ ଅନୁପାତ ଏକ, ବୁଝିପାରୁଥିବ। ତ ଆୟତନ ପାଇବା ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ, ବାହୁର ବର୍ଗ ଲେଖିବା, ମନେକର ଯେଉଁ ପ୍ରଥମ ବାହୁଟା ଯଦି ନେଇଥିବା ଏ ୱାନ୍ ନେଇଥିବା, ଏ ୱାନ୍ କ୍ୟୁ, ଦ୍ୱିତୀୟଟା ବାହୁ ନେଇଥିବା ଯଦି ଏ ଟୁ ନେଇଥିବା, ଏ ଟୁର କ୍ୟୁ କେତେ ହେଲା ନା ଆଠ ବାଏ ଏକ ହେଲା। ତାହେଲେ ଲେଖିବା ତ ଟୋଟାଲ ଯଦି କରିଦେବା ଏ ୱାନ୍ ବାଏ ଏ ଟୁର ହୋଲ୍ କ୍ୟୁ ଯଦି ଲେଖିବା, ଏଇଟା ହେଇଗଲା ଆଠ ବାଏ ୱାନ୍, ବୁଝିପାରୁଥିବ ପିଲାମାନେ। ତାପରେ କ'ଣ କରିବା, ଏଇଟା କ୍ୟୁଟା ସେପଟୁ ରୁଟ୍ କି ହେଇଯିବ, ପଳେଇଲେ ଲେଖିପାରିବେ ଏ ୱାନ୍ ବାଏ ଏ ଟୁ ଆଠ ବାଏ ଏକର ଘନମୂଳ, ବୁଝିପାରୁଥିବ ପିଲାମାନେ କ'ଣ କରିପାରିବା, ଦୁଇ ବାଏ ଏକ, ଏଇଟା ହେଇଯିବ କେତେ ଅନୁପାତ, ଦୁଇ ଅନୁପାତ ଏକ, ସେ ପଚାରିଛି ବାହୁମାନଙ୍କ କଥା ପଚାରିଛି, ଏ ୱାନ୍ ବି ଟୁ ଆମେ ବାହୁ ନେଇଛେ, ଏତିକି ପାଇଗଲ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜି ନମ୍ବରରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପାଇଗଲ। ତ ଏଚ୍କୁ ଆସିବା, ବୁଝ ତିନୋଟି ଦେଖ ଭଲସେ ବୁଝିବା ଚେଷ୍ଟା କର, ତିନୋଟି ସମଘନର ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାହୁ ଦେଇଦେଇଛି, ଏହି ତିନୋଟି ସମଘନକୁ ତରଳାଇ ଏକ ନୂତନ ସମଘନ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯିବ, ତେବେ ସେ ନୂତନ ସମଘନର ମନକ ନୂତନ ସମଘନର ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖ ସେ କ'ଣ କରାଯାଉଛି, ତିନୋଟି ଧାତବ ସମଘନର ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଦେଇଛି, ଏ ତିନିଟାଙ୍କୁ ତରଳାଇକି କ'ଣ କରାଯିବ ନା ଏକ ନୂତନ ସମଘନ ତିଆରି କରାଯିବ ହେଲା। ଏଠି ନୂତନ ସମଘନର ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପଚାରିଛି, ମନେ କରାଯାଏ ନୂତନ ସମଘନର ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କ'ଣ କରିବା, ପିଲାମାନେ ଭଲସେ ବୁଝ, ନୂତନ ସମଘନର ବାହୁ କଥା ଆଲୋଚନା କରିବା। ତ ଏଠି ନୂତନ ସମଘନ ବାହୁ କହିଲେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, କ'ଣ କରୁଛି ଦେଖ, ଦେଖିବା ମନେ କରାଯାଏ ନୂତନ ସମଘନ ବାହୁ ନେଲେ କେତେ ନେଇଯାଇଛି, ନୂତନ ସମଘନର ବାହୁ ନେଇଛି ଆମେ ଏ ଏକକ ନେଇଗଲେ ହେଲା। ସେ କହୁଛି ୟାର ଆୟତନ ଯେ ମନକ ଇଏ ତିନିଟାଙ୍କ ଆୟତନ ମିଶିଲା ପରେ, ବୁଝ ଏଇ ଯେଉଁ ତିନିଟାଙ୍କ ଆୟତନ ମିଶୁ ଯଦି ଇଏ ଇଏ ଗୋଟେ ଆୟତନ ଇଏ ଗୋଟେ ଆୟତନ ତିନିଟାଙ୍କ ଆୟତନ ମିଶିଲା ପରେ, ଦେଖିପାରୁଛ ଇଏ ତିନିଟା ଆୟତନ ମିଶିଲା ପରେ ହେଉଛି ମାନେ ବଡ଼ ନୂତନର ଆୟତନ ହେଇଯିବ, ବା ଅର୍ଥାତ୍ ଆମର ନୂତନ ଆୟତନ କେତେ ହେଇଯାଉଛି ନା ଏଆର କ୍ୟୁ ଲେଖିପାରିବା, ଆଉ କାହାର କାହାର ମିଶିକି ନା ଇଏ ଗୋଟେ ଆୟତନ ମନେକର ପାଞ୍ଚର କ୍ୟୁ ପ୍ଲସ୍ ଚାରିର କ୍ୟୁ ପ୍ଲସ୍ ତିନିର କ୍ୟୁ, ଏହାକୁ ମିଶାଇ ସାରିଲା ପରେ କ'ଣ କରିବ, ଯେତିକି ତାହାର ହେବ ତାହାର କ'ଣ କରିବ ଘନମୂଳ ବାହାର କରିଦେଲେ ପାଇଯିବ ତାହାର ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପାଇଯିବେ ଆମେ, ପିଲାମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିବ ହେଲା। ଘନମୂଳ ବାହାର କରି କରିବ, ତୁମ ପାଇଁ କାଲକୁଲେସନ୍ ଛାଡ଼ିଲେ ତୁମେ କାଲକୁଲେସନ୍ସ କରିବ ସବୁ, ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଘନମୂଳ ବାହାର କରିଛେ, ବୁଝିପାରୁଛ ପିଲାମାନେ। ଆଇଟା ଦେଖିବା
से कहे एक समघनर प्रत्येक बाहर दैर्घ्य दुई गुण बढ़ीगले यार आयतन पूर्व अपेक्षा केत गुण बढ़ीज। अच्छा प्रथम मन कर समघनर भा लिखि दूसरे खाली ये डिटेल्स लिखुनि धारा कर तुम निजे कर है समघन प्रत्येक बाहर दैर्घ्य मन कर ये देदेला आयतन केतना जाने ए रहीगला से कह जदि कौन बाहर दैर्घ्य दुई गुण हो जाए बाहू के टू ए होगले आयतन के टू ए रोल क्यू तो लिखले के एट ए रख एट ए र्यू से पचारे गुण बढ़ केते गुण हवा कथा कहते हरी थाते केते गुण बढ़ मैंने कौन करवा टोटाल कौन कर टोटाल एट ए र्यू रु कौन कर माइनस ए र्यू फेड़े के बढ़िया कथा कह जी पचारे केते गुण हो लिखि था एट ए क्यूरे ए क्यू हरीदे आठ गुण होता कि बढ़िया कथा कह आगुरी थी के ए क्यू एवे आठ आठ ए क्यू है तो केत गुण बढ़ुँ फेड़े पाइबा ना सेभेन ए क्यू होगा तो केते गुण हम तेल ना सेभेन ए क्यू रे कौन कर ए क्यू हरीदेल के सात गुण बुझीपार पे मैंने सात गुण वृद्धि है देखा जेटा एक समघनर आयतन अनुपात दे देची बुझ समघनर आयतन अनुपात दे देची समग्र पृष्ठतल देख समग्र पृष्ठतल पचार समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल अनुपात पचार पूर्व जमी पाई जदि मन करा दुटा समघनर मैं कौन करवा दुटा समघनर बाहू नहीं जावा है गोटे बाहू नहीं चाहे ए वन आउटा ना ए टू से कह समघनर आयतन अनुपात दे मन करा दे कौनटा कहला ना ए वन क्यू बाय बी वन सरी ए टूर क्यू देख ये देते ना वन बाय सतैश बा लिखिपर ये कौनटा ना ए वन बा ए टू रू एटा ये होल क्यू जे वन बाय सतैश खाली ए वन बाय ए टू हो कौन ना वन बाय सतैश देख वन बाय सतैश कौन ना घनमूल के वन बाय तीन पाई देख वन बाय तीन पाईगले। अच्छा तपी से मानकर समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल तो समग्र पृष्ठतल कथा कहले सिलिंडर सरी समघनर छ गुणन बाहर स्क्वायर छ गुणन ए वन स्क्वायर बाय छ गुणन भी कौन हो ए टूर स्क्वायर छ कैनसल रहा के ए वन तो रहा ए टू तार आम होल स्क्वायर करदे पारा तो ये पाई के वन बाय तीन वन बाय तीन स्क्वायर के वन बाय नाइन अनुपात पचार बोधे हाँ अनुपात के एक अनुपात नौ पाइज परवर्ती क्वेश्चन को आसवा गोटे आयताकार पोखरीर बुझ एक आयताकार पोखरीर आधार क्षेत्रफल दे देछि मनक तेबे यार एथिरे थिबा पानीर आयतन एतिकी घनमीटर हेले मनक पानीर आयतन एतिकी घनमीटर हेले केते 2.6 घनमीटर हेले जलर गभीरता केते मनक आयतन देछि बुझ भूमिर दे आधार क्षेत्रफल कहले मुझे कौन कह देखिए पे आम जाचे आम लिखुला गुरु आयतन कहले कौन दे दैर्घ्य गुण प्रस्त गुण उच्चता तो जो दे आधार क्षेत्रफल कहले कौनटा कह दे मन कर दैर्घ्य गुण प्रस्त अर्थात ए गुणन बी दे बुझ दे कौन ए गुणन बी दे देला के दैर्घ्य गुण प्रस्त दे 6500 वर्ग सेंटीमीटर मनक एतिकी वर्ग सेंटीमीटर आयतन कथा कहले आयतन जे कौन दे दैर्घ्य गुण प्रस्त गुण उच्चता ना दैर्घ्य गुण कहले के प्रस्त कहले बी गुणन उच्चता सी दे के 2.6 घन मीटर मनक एक मीटर जे देख एक मीटर यहाँ कौन एति घन मीटर अच्छी एक मीटर जो के शहे मनक ये सेंटीमीटर अच्छे मीटर अच्छी हैला एक मीटर जी आम जाने शहे सेंटीमीटर तो यहाँ अच्छे जोटा देख के एक मीटर शहे सेंटीमीटर घन कहले शहे घन तो लिखिपर ये के 2.6 इंटू आ कौन करवा शहे एक मीटर कहले शहे सेंटीमीटर तो शहे घन जेत घन सेंटीमीटर आम लिखिपारे बुझे
पचार देख ए गुणन बी पाइले एति ए गुणन बी गुणन सी पाइले एति से पचार उच्चता के गभीरता के उच्चता के एचे कि आम सी नहीं पार एचे के टू पॉइंट फाइव सरी टू पॉइंट सिक्स इंटू कौन कर टेन टू दिपार सरी हंड्रेड टू दिपार थ्री बाय तो करवा के छजार पाँच आपको यदि भांगा के टू पॉइंट सिक्स यहाँ के शहे गुणन शहे गुणन शहे ये बाय के पंसठ शह पे बुझीपुर दीर शून काटि रहा के मन कर तेरह दुण काटे तेरह दुण जीरो पॉइंट टू पाइल तेरह काटे तेरह पंचा पंसठ पाँच कटे यहाँ के कोड़े है कोड़े आपको गुणी दिले के देख जीरो पॉइंट टू रे शहे गुण के पाच ना यहाँ टू बै टेन आपको करवा टू बै टेन इंटू शहे इंटू है के कोड़े बुझीपुर थे पे गुणन कलापुर जहाँ पाइब आंसर पाई देख जहाँ पाइब से तुम आंसर शून शून कटिगला यहाँ के चालीस चार शह है चार शह सेंटीमीटर पाइज जहाँ भी पाइब तुम कौन है कैलकुलेशन कर एलए क्वेश्चन जो देसी क्वेश्चन बुझा चेस्टा कर एलए क्वेश्चन कौन दे चालीस मीटर दैर्घ्य षोल मीटर प्रस्त और दुई मीटर गभीरता विशिष्ट एक खात खोलें खोल जाइए मटर आयतन के दर्घ्य गुण प्रस्त गुण उच्चता बाहर कर दर्घ्य प्रस्त उच्चता दे दी देन आयतन कथा कहे ए गुणन बी गुणन सी कि एलए गुणन बी गुणन एच सूत्र पकेब चालीस गुणन चालीस है चालीस गुणन षोल गुणन दुई पक बाहर करती घन मीटर है परवर्त से कहे पी देख पी ओ क्यू रूट थ्री सेंटीमीटर बाहु विशिष्ट एक समघन उपरिस्थ बुझ समघन उपरिस्थ जेकोसी दुटा बिंदु हेले तो पी क्यू रु बुझे से कहे देख पी क्यू समघन उपरिस्थ समघन केते रूट थ्री सेंटीमीटर बाहु विशिष्ट समघन उपरिस्थ जेको दुटा बिंदु हेल्ला पी क्यू दूरता अर्थात सबुठार सर्व मैंने सर्वाधिक दूरता कहले कर्ण होता है मनक सब सर्वाधिक दूरता कहे कर्ण होता है समघन किंवा आयतघन उपर दुटा बिंदु आलोचना करवा तो समघन कथा कही समघन कर्ण पाया फर्मूला में कही कौन कहला ना रूट थ्री गुणन कही बोधे रूट थ्री गुणन बाहु कहला बुझ रूट थ्री गुणन बाहु बाहुर मूल्य के रूट थ्री अच्छी रूट थ्री इंटू रूट थ्री के थ्री पाइज है थ्री सेंटीमीटर पाइज है दुई नंबर क्वेश्चन आसला भले से बुझ देख कौन कहुए एक इटार दैर्घ्य बुझ मुझे कह भी तुम कर इटार दैर्घ्य दे प्रस्थ दे उच्चता दे कांथर दैर्घ्य दे प्रस्थ दे उच्चता देखे एतिक उच्च कांथ तैयारी केतोटी इटा दरकार हम मन कहते लिखा इटार आयतन जो कह बुझ जी कह इटार आयतन मुझे लिखी एक कौच इटार आयतन कहले मैं लिखा दर्घ्य गुण प्रस्त गुण उच्चता दर्घ्य के एक गुण प्रस्त है बार गुण उच्चता है आठ ये लेख बुझिपार पाने देन आरोप कांथ कथा कह कांथर दर्घ्य के यहाँ ये गुणिले आमको आयतन बाहर कथा आम एति रखीद कहीं कटाकट हम ये रखीद है देखिए कांथर कांथर आयतन जदि कह दैर्घ्य दैर्घ्य के नौ मीटर सेंटीमीटर प्रयास करा पड़े कहीं एक सामान कराया पड़ो नौ मीटर को कल तुम कौन नौश सेंटीमीटर आउ कौन प्रस्त अच्छी के एक मीटर ताको कल एक मीटर को कल शहे सेंटीमीटर उच्चता सात मीटर ताको कल सात शह सेंटीमीटर पे देख पारे केतोटी इटा आवश्यक हे ना कांथर आयतन विभक्त मन को कांथर आयतन विभक्त इटार आयतन तो लिखिपार इटा आवश्यक हे इटा आवश्यक आवश्यक हे सर्ट कले तुम लिख कतना कांथर आयतन कांथर आयतन फर्मूला लिखे के मूल्य लिख ल नौश गुणन शहे गुणन सतश विभक्त के ना इटार आयतन पहले एक गुणन के गोटे बार गुणन आठ आपको समाधान कला जहाँ पाव से तुम उत्तर हो पाने बुझिपार ठीक अच्छे तापरवर्त क्वेश्चन एक समघन प्रत्येक बाहु को 50% वृद्धि कले यार मनक यार
ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କେତେ ପ୍ରତିଶତ ବୃଦ୍ଧି ହୋଇଯିବ। ଆଚ୍ଛା, ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କଥା କୁହାଯାଇଛି, ଯଦି ବାହୁ ନେଉଛ ଇଏ ବୁଝ, ଯଦି ବାହୁ ନେଲେ ଇଏ, ତେବେ ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ ବୁଝ ଆଗେ, ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କ'ଣ ଫର୍ମୁଲା ଅଛି ନା, ଛଅ ଗୁଣନ ବାହୁର ସ୍କୋୟାର କରିବେ, ଛଅ ଇଏର ସ୍କୋୟାର ପାଇଗଲେ। ସେ କହୁଛି ଗୋଟେ ବାହୁର ଦେଖିବୁ 50% ବୃଦ୍ଧି କରିବା, ଅର୍ଥାତ୍ ଫର୍ମୁଲା ହେଉଛି କ'ଣ ମନେ କହ, ତାହେଲେ ବୃଦ୍ଧି ବାହୁ କେତେ ହୋଇଯିବ ନା, 100 + 50 / 100, ଏତିକିର ବାହୁ କେତେ ହେଲା ନା ଇଏ ଏତିକି, ଯଦି ବାହୁ ଏତିକି ହେଇଯାଉଛି ଅର୍ଥାତ୍ କେତେ ହେଇଯିବ ଦେଖ, କହିପାରିବା 150 / 100 ଇଏ ତ ପାଇଲେ, ଆଉ ଇଏ ତ କେଉଁଟା ହେଲା, ହେଲା କରିବା କ୍ୟାନସଲ୍ କଲେ 3/2 ଇଏ ପାଇଗଲେ, ବୁଝିପାରୁଛ ପିଲାମାନେ, 3/2 ଇଏ ପାଇଗଲେ। ତେବେ ଏଇଟା ବାହାର କଲେ, ଏଇଟା ବାହୁ ପାଇଗଲେ, ତେବେ ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କେତେ ବାହାର କରିବା, ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ ହେଲେ 6 × 6 ବାହୁ ଲେଖିବା, 6 × 6 ବାହୁ କେତେ ପାଇଲ ନା, 3/2 ଇଏ ଏତିକିର ସ୍କୋୟାର, ତ ଲେଖିପାରିବ ଏଟା କେତେ ହେଇଯାଉଛି ଦେଖ, 6 ଆଉ କରିବା 9 / 9 କେତେ ହେଇଗଲା ନା, 2 ପାଇଗଲ ହେଲା, ସେ ଏତିକି ପାଇଗଲ ନା ନାହିଁ। ଆଚ୍ଛା, ସେ ପଚାରୁଛି କେତେ ପ୍ରତିଶତ ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି, ଏଠି ଯଦି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ତ ଏଠି ପାଇଯାଉଛି କେତେ, ସେଇଟା 4 ହେଇଯାଉଛି, 2 ନୁହଁ, 2 କାଟିଲେ କେତେ 2, ଏଇଟା ହେଲା 3, ଆନ୍ସର କେତେ ପାଇଲେ 3 × 27 / 2 କେତେ ପ୍ରତିଶତ ବୃଦ୍ଧି ପାଇବା କଥା କହିଛି। ଦେଖିବା ବୃଦ୍ଧି କେତେ ପାଇଲା, ତାହେଲେ ଦେଖିବ ବୃଦ୍ଧି କଥା ଆଲୋଚନା କଲେ ଆଲୋଚନା କରିବା କେତେ ନା, 27 / 2 ଏତିକି ବୃଦ୍ଧି ହେଲା, ଆଗରୁ ଥିଲା କି ସରି, ଏତିକି ହେଲା ବୃଦ୍ଧି କେତେ ହେଲା, ଫେଡ଼ିବା କେତେ ନା, 6 / 6 ଫେଡ଼ିଲେ, ଶତକଡ଼ା କଥା କହିଲେ ଏତିକି 6 / 6 ଆଗକୁ ଫେଡ଼ିଲେ କେତେ 212 କେତେ, 27 / 12 ହେଲା କେତେ, 15 ଦେଖ, 15 / 2 ଇଣ୍ଟୁ ହେଲା 1/, ଏଇଟା କେତେ ହେଇଯାଉଛି ଦେଖ, ସରି ଏଠି 100 ଥିବ, 100 ଗୁଣିବା 1/6 / 2 ଇଣ୍ଟୁ 100 ହେଲା। ଆଚ୍ଛା, 2 / 2 କ୍ୟାନସଲ୍। ଆଚ୍ଛା, କ'ଣ କରିବ ତାପରେ ଦେଖ, 6 ଅଛି, ଏଇଟା 15, 3 କାଟିଲେ ଏଇଟା 2, ଏଇଟା 3 କାଟିଲେ 5, 2 × 2 ଏଇଟା 4, 4 କାଟିଲେ କେତେ କେତେ ହେଇଯାଉଛି ଦେଖ, 4 କାଟିଲେ 25 ହେଲା, କେତେ ପ୍ରତିଶତ ବୃଦ୍ଧି ହେବ ତାହେଲେ ନା, 5 × 25 କେଉଁଟା ହେଲା, 25 × 5 = 125 ପିଲାମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିବ ଏତିକି ବୃଦ୍ଧି ହେଲା ହେଲା। ସେ କହୁଛି 2 ମିଟର ଗଭୀର, 45 ମିଟର ପ୍ରସ୍ତ ହେଲା, 45 ମିଟର ପ୍ରସ୍ତ ବିଶିଷ୍ଟ ନଦୀରେ ଘଣ୍ଟା ଜଳ ଘଣ୍ଟାକୁ 3 କେତେ ଦେଇଛି, ଘଣ୍ଟାକୁ 3 କିଲୋମିଟର ହିସାବରେ ପ୍ରବାହିତ ହେଉଛି, ମନେ କହ ଘଣ୍ଟାକୁ 3 କିଲୋମିଟର ହିସାବରେ ପ୍ରବାହିତ ହେଉଛି, ତେବେ ପ୍ରତି ମିନିଟରେ ସମୁଦ୍ର ମଧ୍ୟକୁ କେତେ ଜଳ ପ୍ରବାହିତ ହେଉଛି ବୁଝ ଆଗେ, ଘଣ୍ଟାକୁ 3 କିଲୋମିଟର ଯାଉଛି, ତ ଆମର କ'ଣ ହେଉଛି ନା ମିନିଟ୍କୁ ହିସାବ କରିବା ବୁଝ, ସେ ଦେଇଦେଇଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ ଆଗେ ଗଭୀର ଦେଇଦେଇଛି ମାନେ ଏଚେ ଦେଲା କହିବା, ଯଦି ଟିକେ କ'ଣ ଦେଇଦେଇଛି ଏଚେ ଦେଇଛି ଦେଖ, ଏଚେ କେତେ ଦେଲା ନା 2 ମିଟର, ପ୍ରସ୍ତ ଦେଲା ମାନେ ବି ଦେଲା 45 ମିଟର, ତାପରେ ଉଚ୍ଚ ସରି ଦୈର୍ଘ୍ୟ କଥା କୁହାଯାଇଛି ଘଣ୍ଟାକୁ 3 କିଲୋମିଟର, ଅର୍ଥାତ୍ ଘଣ୍ଟା ଯେ କେତେ କି ନା 60 ମିନିଟ୍, 60 ମିନିଟ୍କୁ ଯାଉଛି 3 କିଲୋମିଟର ମାନେ 3000 ମିଟର, 1 ମିନିଟ୍କୁ ଯେତିକି ସେଇଟା ଦୈର୍ଘ୍ୟ 1 ମିନିଟ୍ କେତେ ଯାଇଥିବ ନା 3000/60, ଗୋଟେ ଶୂନ କଟିଲେ କେତେ 54 × 30 = 50, ତା ଦୈର୍ଘ୍ୟକୁ ପାଇଲେ କେତେ ନା ଏଲ୍ଏ ପାଇଲେ ଏତିକି, ଏଲ୍ଏ ପାଇଲେ ବି ପାଇଲେ ଏତିକି ପାଇଲେ, ତ ପଚାରିଛି ଜଳର ପରିମାଣ କେତେ ନା LA × B × HA ଲେଖିପାରିବ, 2 × 45 × 50, ଯାହା ପାଇବ ସେଇଟା ତୁମର ଉତ୍ତର ଆଉ କ'ଣ। ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା, ଦେଇଛି 12 ମିଟର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଓ 8 ମିଟର ପ୍ରସ୍ତ ବିଶିଷ୍ଟ ଏକ ବେଦୀ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ଘନମିଟରକୁ 10 ଟଙ୍କା ହିସାବରେ 480 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଲା, ତେ ବେଦୀର ଉଚ୍ଚତା କେତେ, ଚାରିପଟ ବେଦୀ କଥା କହିଲେ ଚାରିପଟ ଉପରତଳ କିଛି ନଥିବ ହେଲା, ଦେଖ ଯେଉଁ ଚାରିକାନ୍ଥ କଥା କୁହାଯାଇଛି ବା ଏଟା ସମଘନର ସରି ଆୟତଘନର ପାର୍ଶ୍ୱପୃଷ୍ଠତଳ କଥା କୁହାଯାଇଛି ଏଠି
ଦେଇଦେଇଛି କ'ଣ କହିଲ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି ବୁଝ ଆଗେ ସେ କ'ଣ କହୁଛି ନା ଏତିକି ଗୋଟେ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ନେଉଛି ବା ଦେଇଦେଇଛି ମାନେ ପାର୍ଶ୍ୱପ୍ରଚଳତା କୁହାଯାଇଛି ନା ଏ ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି କୋଲିନ୍ ଟୁ ଏଚ୍ ଏତିକକୁ ଏତିକକୁ ଦଶ ଟଙ୍କା ହିସାବରେ ମନକୁ ଦଶ ଟଙ୍କା ହିସାବରେ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉଛି କେତେ ଟଙ୍କା ନା 480 ଟଙ୍କା ଏଇଟା ହେଲା ପାର୍ଶ୍ୱପ୍ରଚଳତା ଏତିକକୁ 10 ଟଙ୍କା ପ୍ରତି ବର୍ଗ ମିଟରକୁ 10 ଟଙ୍କା ହିସାବରେ 480 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉଛି ହେଲା ମୁଁ ଲେଖିପାରିବ ଏଇଠି ଦେଖ ଟୁ ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ଜାଗାରେ କେତେ ଲେଖିନା 12 ପ୍ଲସ୍ ବି ଜାଗାରେ କେତେ ଲେଖିନା 8 ଇଣ୍ଟୁ ଏଚ୍ ଜାଗାରେ ମୂଲ୍ୟ ନାହିଁ ଇଣ୍ଟୁ 10 ହେଲା କେତେ ନା 480 ଏଇଟା ହେଲା 12 × 20 = 40 ଏଇଟା କରିବା ଏଠି 12 × 20 = 40 ଲେଖ 2 ଏଇଟା ହେଲା 20 ହେଲା ଇଣ୍ଟୁ ଏଚ୍ ଇଣ୍ଟୁ 10 ହେଲା କେତେ ଅଛି ନା 480 ତାହେଲେ ଏଚ୍ କେତେ ହେଇଯାଉଛି ନା 480/2 × 20 × 10 ଏହାକୁ ସମାଧାନ କଲା ବା ଯାହା ପାଇବ ସେଇଟା ତୁମମାନଙ୍କର ଆନ୍ସର ପାଇଯିବ ପିଲାମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିବ କାଲକୁଲେସନ୍ ତୁମେ କରିବ କହିଛି ଏ ନମ୍ବରଟା ଯଦି ଦିଆଯାଇଛି ଦେଖ 1 ସେଣ୍ଟିମିଟର ବାହୁ ବିଶିଷ୍ଟ ସମଘନର କର୍ଣ୍ଣକୁ ବାହୁ ଭାବେ ନେଲେ ସମଘନର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କେତେ ହେଇଯିବ ହଁ ଯଦି ଦେଇଛି ବାହୁକୁ କର୍ଣ୍ଣ ନେବା ବାହୁ ଦେଇଛି କେତେ ଏତିକି ସରି ବାହୁ ବିଶିଷ୍ଟ କର୍ଣ୍ଣକୁ ଅନେକ ବାହୁ ନେବ ତ ସମଘନର କର୍ଣ୍ଣଟା କେତେ ପାଇଯିବ ନା √3 ଦେଖ ଆମେ କ'ଣ କରିପାରିବା ତାକୁ √3 ଇଣ୍ଟୁ ବାହୁ କଲେ କ'ଣ ହେଇଗଲା ନା କର୍ଣ୍ଣ ପାଇଗଲ √3 ବୋଲି ଏଇଟାକୁ ବାହୁ ନେଲେ ତା'ର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ତା'ର ଆମ ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସୂତ୍ର କ'ଣ କି ପିଲାମାନେ 6 × ବାହୁର² 6 × √3² ହେଲା ଆକୁ ସମାଧାନ କରିବା ଯାହା ପାଇବ ସେଇଟା ପାଇଯିବ ତେବେ ଦତ୍ତ ସମଘନ ଉତ୍ପନ୍ନ ସମଘନର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହେଲା ତେବେ ଏଇଟା ପାଇଲେ କେତେ ପାଇଯାଇଥିବ ଦେଖ ଏଇଟା ପାଇଲେ କେତେ ନା 6 × ହେଲା 36 × 3 = 18 ପାଇଲ ଆଉ ପୂର୍ବଟା କେତେ ପାଇଥିବ ଯଦି ବାହୁ ଥିଲା 1 ପୂର୍ବଟା ପାଇଲେ ବାହୁ ଯେହେତୁ 1 ଥିଲା ତା'ର 6 × 10^2 ପକାଇଲେ ସେ କେତେ ନା 6 ପାଇଯାଇଥିବ ସେ ପଚାରୁଛି ଅନୁପାତ କେତେ ହେବ ଦତ୍ତ ସମଘନ ଆଉ ଉତ୍ପନ୍ନ ସମଘନ ଦତ୍ତ କହିଲେ 6 ପାଇଥିଲେ ଆଗରୁ ଏବେ ପାଇଲେ କେତେ ନା 18 ଅନୁପାତ କେତେ ହେଇଯାଉଛି ଦେଖ 36 ହେଲା ବା 1 / 3 ବୁଝିପାରୁଛ ଅନୁପାତ ହେଲେ 1/3 ପାଇବା ହେଲା ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ 3 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଭଲସେ ବୁଝ କ'ଣ କୁହାଯାଉଛି ନା ଗୋଟିଏ ଆୟତ ଘନର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବୁଝ ଏକ ଆୟତ ଘନ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପ୍ରସ୍ଥ ଉଚ୍ଚତା ଦେଇଦେଇଛି ଏହାର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ ପାର୍ଶ୍ୱ ପୃଷ୍ଠତଳ ଏବଂ ଆୟତନ ଡାଇରେକ୍ଟ ଫର୍ମୁଲା ଅଛି ମୂଲ ପକାଇ କରିବ ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କହିଲେ କେଉଁ ଫର୍ମୁଲା ପକାଇବ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଫର୍ମୁଲାଟା ହେଲା 2 ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ବି / ଏଲ୍ ଏ / ବି + ବି / ଏଚ୍ + ଏଚ୍ / ଏଲ୍ ଏ ହେଲା ଆଉ ପାର୍ଶ୍ୱପ୍ରଚଳତା କହିଲେ 2 ହୋଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏ + ବି / ଏଚ୍ ବୁଝିପାରୁଛ ବା ଏଇଠି ଏଲ୍ ଏ ଆକାରରେ ନେଇଛେ ଏଲ୍ ଏ + ବି / ଏଚ୍ ନା ଆୟତନ କଥା କହିଲେ ଏଲ୍ ଏ / ବି / ଏଚ୍ ମୂଲ୍ୟ ପକାଇ ବାହାର କରିବ ଏଠାରେ ଏଲ୍ ଏ କେତେ ଅଛି ଦେଖିପାରୁଥିବ 12 ମିଟର ଲେଖିବ 12 ମିଟର ବି ହେଲା କେତେ ନା 8 ମିଟର ସି ହେଲା କେତେ ନା 5 ମିଟର ବୁଝିପାରୁଥିବ ଏମିତି ନେଇକି କରିବ ହେଲା 3 ନମ୍ବରଟା କରିବ ନ ଆସିଲେ କମେଣ୍ଟ କରି ଆସିବ କିଛି ନାହିଁ ବହୁତ ସହଜ ଗୁଡ଼ା ତାପରେ ଦିଆଯାଇଛି ଦେଖ ଆୟତ ଘନର ଉଚ୍ଚତା ପ୍ରସ୍ତର ଦେଖ ଉଚ୍ଚତା ପ୍ରସ୍ତର 2 ଗୁଣ ଉଚ୍ଚତା ପ୍ରସ୍ତର 2 ଗୁଣ କହିଲେ ଆମେ ଲେଖିଦେବା ଏମିତି ଏକରେ ଲେଖ ଉଚ୍ଚତା ପ୍ରସ୍ତର 2 ଗୁଣ ଅର୍ଥାତ୍ ଆମେ ଜାଣିଛେ 3ଟା ନେଇଛେ ଗୋଟେ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଏଲ୍ ଏ ପ୍ରସ୍ତ ହେଲା ବି ଉଚ୍ଚତା ହେଲେ ଏଚ୍ ନେଇଛେ ସେ କହୁଛି ଉଚ୍ଚତା ପ୍ରସ୍ତର 2 ଗୁଣ ମାନେ କରିପାରିବା ସରି ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପ୍ରସ୍ତର 2 ଗୁଣ ଦୈର୍ଘ୍ୟ କହିଲେ ଏଲ୍ ଏ ଯିଏ କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି ନା 2 ବି ଆଉ କ'ଣ ଉଚ୍ଚତାର 3 ଗୁଣ ମନେକୁ ବା 3 ଏଚ୍ ଏତିକି ଅଛି ଆଉ ଉଚ୍ଚତା ଦେଇଛି କେତେ ନା 6 ଉଚ୍ଚତା ଅଛି ଏଚ୍ର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ଅଛି ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଏଚ୍ ହେଲା 6 ହେଲା ତେବେ ଏଲ୍ ଏ କେତେ ହେଇଯିବ ଏଲ୍ ଏ ଅଛି ହେଲା 3 ଗୁଣନ ଏଚ୍ ହେଇଯାଉଛି ମାନେ 3 × 6 ବୁଝିପାରୁଥିବ ବା ଏଇଠି ମୂଲ୍ୟ ପକାଇଦେବ ଯଦି ଏଇଟା 3 × ଏଚ୍ ବୁଝିପାରୁ ଏଚ୍ ଜାଗାରେ 3 × ଏଚ୍ 6 ମାନେ 18 ପାଇଗଲ ଏଲ୍ ଏ କେତେ ପାଇଲେ ଦେଖ ଏଲ୍ ଏ କେତେ ପାଇଲେ ନା 18 ବୁଝିପାରୁଥିବ ଏ 2 ବି / 18 ହେଲା ବସ ଦେଖ 2 ବି ହେଲା କେତେ ନା 18 ତାର ବି କେତେ ହେଇଯିବ 18/2 ପାଇଲ 9
आउ तो क्वेश्चन तो दे एच दे के छ एल पाइल आउ बी पाइल एच ए पाइल देन तार समग्र पृष्ठतल फर्मूला पके बाहर कर फर्मूलाटा कौनटा टू होल इन टू एल ए प्लस बी एच ए प्लस एच एल ए है फर्मूला पके बाहर कर बुझिपार पाने पांच नंबर दुई करवा गोटे बंद बाक्सर दैर्घ्य प्रस्त उच्चता दे यार बाहर पाख रंग करने के पचास पैसा हिसाब से केते टंका खर्च हे मन तो से कह गोटे बंद बाक्सर है बाहर पाख रंग करने अर्थात बाहर पाख रंग कथा कह दी मान ये बुझे ये समग्र पृष्ठतल कथा कहुई कह बाक्सर समग्र पृष्ठतल कथा कह तो समग्र पृष्ठतल सूत्र कौन पाई जाऊे लिखा जदि लिखा फर्मूला हो कौन दुई गुणन लिखा क्वेश्चन देख दुई गुण लिखा कौनटा ना एल ए गुणन बी बा एल ए बी जो कहते अठर देख अठर गुणन बार प्लस बी गुणन एच ए बी के पाइल बार इंटु एच ए पाइल के आठ पे बुझीपुर देन एच ए गुणन कौन अच्छे ना एल ए है एल एच ए बाय आठ गुणन अठर या समाधान कले गुणी की मिसले जहाँ पाइब से कौन ना समग्र पृष्ठतल से पाई सारापर से कह बाहर पार्श्व को रंग करने पचास पैसा हिसाब से कत टा खर्च हे जी पाई आधे मन को जी पाईल से पचास पैसा गुणीदेव पैसा गुणीदेव जहाँ पाइब से टाँह खर्च हे बुझ आगे गुणिले जहाँ पाइब से उत्तर पैसा पाइब पीछे टंका परिवर्तन कर शहे हरीदे टाँह आसीज तेन जहाँ पाइब से आंसर तुम होगा छः नंबर क्वेश्चन देखा एक समघनर समग्र पृष्ठतल दे पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्रफल निर्णय कर हाँ तुम तो देख समघनर समग्र पृष्ठतल दे तो समग्र पृष्ठतल दे मैंने फर्मूला कौन दे देख क्वेश्चन कह आम छुणन बाहुर स्क्वायर के ना दुई चौष्टि बुझिपार तो केवल बाहुर स्क्वायर के एर स्क्वायर के दुई चौष्टि बाय छे छबिश छबी चौबीस तेल बाहुर स्क्वायर ए स्क्वायर पाइल है तार पार्श्व पृष्ठतल पचार कौन बाहर करवा चार गुणन बाहर स्क्वायर मैंने चार गुणन चौरास है बुझला ना ये बुझिपार पाने फोर एर स्क्वायर इंटू सरी फोर ए स्क्वायर इजिकल टू कौन हो फोर इंटू चौरास क्या पार्श्व पृष्ठ सूत्र है कौन ना चार गुणन बाहर स्क्वायर ठीक अच्छे एमती कर सात नंबर एक समघनाकार खोला पानी टांगीर भीतर पार्श्व रंग देवा भीतर पार्श्व रंग करने पचास पैसा हिसाब से कत टा खर्च होना नब्बे टाँचा खर्च होबे मन को तेब से कह भीतर पार्श्वर उच्चता के मन को समघनाकार पानी टांगीर खोला पानी टांगी कथा कहुई भीतर पार्श्व रंग करने कथा कह मैंने ऊपर नवल कौन कह पार्श्व पृष्ठ तल थी से कह मन को पार्श्वपृष्ठतल रंग करने अर्थात से कह देख पार्श्वपृष्ठ कमी कर धारे पार्श्वपृष्ठतल रंग देवाई पार्श्वपृष्ठतल रंग देवाई पचास पैसा हिसाब से पार्श्वपृष्ठतल पचास पैसा हिसाब से खर्च होते टाँह नब्बे टाइम खर्च होते पार्श्वपृष्ठतल सूत्र कौन चार गुणन बाहर स्क्वायर पचास पैसा सेपटे हरी दि मैंने नब्बे टाँह कल के नौ हजार पैसा होगा विभक्त को पचास पे बुझीपार देने के एर स्क्वायर के देखिपार कटाटी कर जहाँ भी पाइब कौन अच्छे है कैनसल कले के मैंने नौश बाय पाँच पाए ये गुण लार बुझिपार देन तार कौन कर एर मूल्य बाहर कर नौश बाय पाँच गुणन चार वर्गमंडल पाइज एर मूल्य है जोटा पाइले से पचार उच्चता के बुझिपार पाने आठ नंबर एक आयत घनर दैर्घ्य प्रस्त उच्चता अनुपात दे समग्र पृष्ठतल एतिक हेले पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्रफल निर्णय कर बहुत सहज क्वेश्चन है किसी आदि ना देख से दे कौन मनगरा जो नौ कौन नौ मनगरा जो देख भले से बुझ कौन नौ हाँ फर्मूला नवा मनगरा दैर्घ्य देते सिक्स एक्स
सर दैर्घ्य जो सिक्स आम ना एल ए को ना मन कर सिक्स एक्स बी को ने के प्रस्थ को ने फाइव पी एक्स एकक लिखा मीटर बोली देन उच्चता को नौचे फोर एक्स मीटर सब मीटर लिखी थो बुझ मैं स्पेस अनुसार लिखि पारे मुला लिख लवर्त कह यार समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल दे तेज समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल सूत्र कौन कि पे टू होल इंटू केल ए इंटू बी एल ए मूल्य के लिखले ना छ एक्स इंटु बी जे के फाइव एक्स प्लस बी इंटु एच ए बी एला फाइव एक्स इंटु एच एल फोर एक्स प्लस एच ए इंटु एल ए बुझिपार एच एल के फोर एक्स एल एल सिक्स एक्स एतिक मूल्य के पाचे लिखिपर पांच हजार तीन शह अठीस है जदिटी कौन हो टू डाइज के छपंजा तीस एक्स स्क्वायर प्लस पांच सौ कोड़े एक्स स्क्वायर छः छः के चबीश एक्स स्क्वायर है के पाँच तीन दुई आठ पे बुझीपार जो कहा जा दुई या गुणिले के देख तीन दुणे सरी तीन दुई पाँच पचास एट चौस्तरी के ना चौस्तरी देख चौस्तरी एक्स स्क्वायर के पाँच तीन दुई आठ है ते खाली एक्स स्क्वायर बाहर करी के बाहर करवा पाँच तीन दुई आठ विभक्त को दुई गुणन चौस्तरी है अच्छा आ कैनसल कलापर जहाँ पाइब कौन पाच देख दुई काटे के देख कर दुदुणे चार आउ के तेरह जो दुई सौ बार रहा दी चौ आठ पुणी दूरी काटे ये सैंतीस तीन दुणे छः तीन शता सरी दु तीस छः दुई शता चौदह हाँ आपको कैनसल यदि करवा यहाँ के देख एक तेरह पाईल यहाँ तीन तीन दुण छः दु तीस छः दुई है अच्छा देख ल छुच देख लाख कैनसल करवा छर देख लोचे कौन करदेव जहाँ भी पाइब देख एक्स मूल्य बुझा कि एक्स मूल्य तुम कौन कर कौन पाइ जहाँ पाइब ये है देख हरिदे ना के पाइले बुझिपार नोट कर दे ना ये नोट कर दिए मुझे इरेज करुच्छे आउ थे मैंने आउ स्टार्ट करवा पुणी तेरह बतीस सैंतीस पाइचे एक्स स्क्वायर ये पाइचे है देख एक्स स्क्वायर कौन पाई एक्स स्क्वायर पाई कौनटा ना तेरह बतीस सैंतीस आपको हरिदेवा जदि देख तेरह बतीस सैंतीस हरिदेव कौन हो सैंतीस के सैंतीस सैंतीस एम हरी देख जहाँ पाइब बुझा के जहाँ पाइब कौन पाइल ना एक सौ मूल पाइल है सारापर से पचार देख पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्रफल पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्र पकड़े के बाहर कर एक सीट पाइज बुझा के एक सीट पाइज षोह हो देखना हरीदे षोह देख ल गुणी दिल हूँ ना ना देखिए सैंतीस षोह हो देख लोह कले छता बयालीस चार छत्तीस अठ चार बैश है छत्तीस अठर छ सैंतीस होनी देख निज हर यहाँ षोह नुह हर देख हूँ यहाँ हरी देख जहाँ भी बाहर बुझिपार जहाँ भी रुट बाहर कि जहाँ भी बाहर असुविधा ना जहाँ भी बाहर से लिख ल देन एक्स मूल्य पाइले है रुट ओवन जी पाइव तार रुट ओवन कौन है ना एक्स मूल्य पाइल से पचार पार्श्व पृष्ठतल पार्श्व पृष्ठतल सूत्र कौन कि पे लिखिपर टू होल इंटु एल ए प्लस बी मैंने लिखिपर सिक्स एक्स प्लस फाइव एक्स इंटु फोर एक्स है लिखिया देख टू ये के छपाँच एगार एक्स एगार चौ चौरास चौरास एक्स स्क्वायर मैंने अठाशी एक्स स्क्वायर बुझिपार अठाशी लिख ल देन एक्स मूल जहाँ पाइव तार स्क्वायर नहीं समाधान कले पाइव है कि आयतन जोटा दे दैर्घ्य गुणन प्रस्थ गुणन उच्चता देखिए सिक्स एक्स गुणन फाइव एक्स गुणन फोर एक्स सिक्स एक्स मूल्य बाहर कर तो फाइव एक्स मूल्य बाहर कर फोर एक्स मूल्य बाहर कर गुणी देव जहाँ पाइब से अनुसार आंसर पाइज बुझिपार पाला अच्छा परवर्त क्वेश्चन देखिए नौ नंबर देख एक आयत घनर समग्र पृष्ठतल मनक आयत घनर समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल दे देखिपार एगारश अड़सठी है समघनर सरी आयत घनर समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल अच्छे केगारश अड़सठी ये आलोचना करवा
एवं पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्रफल दे 720 एतिक हेले उच्चता देक प्रस्त के दर्घ्य तो निर्णय कर कौन कर फास्ट देख क्वेश्चन जहाँ दे बुझ जहाँ दे अनुसार करवा कौन कर फास्ट देख से देजी जहाँ मन कर एल ए एच ए नहीं जा जो नौ पूर्व है मन कर समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल के कह देखिए पे आलोचना करवा टू भरसे देख टू होल इन टू एल ए बी बुझा गया टू होल इन टू एल ए बी प्लस बी एच ए प्लस एल एच एतिक मूल्य के एगारश अड़सठ है आउ कौन देपटे लिखा जदि दे पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्रफल तेज पार्श्व पृष्ठतल क्षेत्रफल फर्मूला कौन कि लिखिपर टू होल इन टू कौन अच्छी ना जानी एल ए प्लस बी रोल टू एच एला के ना आमर पाइचे ये मूल्य दे 720 है आपको गुणी देवा देख टू गुणी दवा दी टू एल एच ए प्लस टू बी एच ए देख टू एल एच ए इंटू टू बी एच के 720 आपको दी गुणी दे देख कौन हो देखिए कौन कर देख भलसे देख जी टू देख भलसे टू एल एच ए सर एल ए बी प्लस टू बी एच ए प्लस टू एल एच ए अच्छे के एगारश अड़सठ यहाँ पट नहीं आस ये पटे फेड़ दवा जी कौन हो देख फेड़ दपटर देख टू देख करवा टू एल एच ए प्लस टू बी एच ए बी एच एज गोटे के 720 फेड़ी मैंने चिन्ह बदल दुटा को देख यहाँ माइनस या माइनस करवा कौन हो देख बी एच बी एच ये बीएच बीएच कैनसल एल एच कैनसल रहा के टू देख कौन रोच भलेसे देख टू एल ए बी बुझ टू एल ए बी के ना टू एल ए बी अच्छी बुझ टू एल ए बी पाई आम फेड़ी देवा के देख आठ शून्य गले आठ हो गला आठ शून्य गले आठ दे छई गले चार है दे आगे केगार एगार सात गले सात चार एगार ये चारश अड़चाश तो केवल एल ए बी के आम लिखा जी एल ए बी हो चारश अड़चाश बाय टू मान ला 224 पे देखिपर तो 224 बोली एल एच ए पाइले के देख एल एच ए पाई 224 है आउ कौन दे 224 बोली 224 है अच्छा ताको नोट कर दिए लिभ बर्तमान है अच्छा नोट करवा नोट करदे पाइले कौन तेल ना एल एच ए पाई से कौन कौन पाइचे आउ थे लिखिद एल एच ए पाइचे पे देखु एल ए सरी एल ए बी पाइच एल एच ए कौन एल ए बी पाइ से एल ए बी पाइच एल एच ए नु एल ए बी पाइले के 224 अच्छा से दे कौन पार्श्व पृष्ठतल जो आम करते पूर्व पार्श्व पृष्ठतल था टू होल इंटु एल ए प्लस बी इंटु एच एच ए के लिखे ना बार बार मूल्य के पाई पार्श्व पृष्ठतल 720 तेल एल ए प्लस बी के लिखिपर बुझा गया 720 बाय दुई गुणन बार बार जन 24 24 का 24 तीरी बास शून्य तेल एल ए प्लस बी के पाइल बुझ एल ए प्लस बी के ना 30 बोली गोटे ए माइनस बी बा एल ए माइनस बा ए माइनस फर्मूला अच्छे एल ए माइनस बी एतिक स्क्वायर जे कौन हो देखिपर ए माइनस होल स्क्वायर फर्मूला गोटे थी ए प्लस होल स्क्वायर मन को ए प्लस बी रोल स्क्वायर माइनस 4 ए बी करपर ए प्लस होल स्क्वायर कहले देख एल ए प्लस बी रोल स्क्वायर माइनस 4 ए बी 4 ए बी कथा कहले 4 अल्फा सरी 4 एल ए बी है एतिक कौन स्क्वायर अच्छी नहीं गले एल ए माइनस बी नहीं बाहर कर देख है
देखिपारे एल ए माइनस बी रो खाली एल ए माइनस कौन है ना आ रूट टू फेर एल ए प्लस बी मूल्य के पाइचे बायस्तरी पाई सरी तीस पाई तीस स्क्वायर माइनस फोर ये एल ए बी पाई फोर इंटू एल ए बी मूल्य के दुई चौबीस तीस स्क्वायर के नौश लिखिपर देन आरोप के आपको फेड़ जदि देख फेड़े के फेड़ है चबिश छब चार दुणी आठ आठ यहाँ छब फेड़े के नौश तीन शौ स्क्वायर तीस स्क्वायर नौश पाइव फेड़े के चार चार वर्गमूल के ना प्लस टू ना माइनस टू ना कहीं दर्घ्य कथा कह जाए एल ए माइनस भी पाईल तेल ए प्लस भी कैसे अच्छी बा एल ए प्लस भी है तीस एल ए माइनस भी है दुई लिखिपर एल ए प्लस भी तीस एल ए माइनस भी है दुई बी भी कैनसल लिखिपर टू एल एला बतीस एल ए बतीस बाय दुई है षोह बुझिपाल एल एर मूल्य के षोह ताल बी के तीस माइनस षोह के ना चौदह बुझिपार परवर्ती क्वेश्चन देख दस नंबर रे गोटे आयत घनाकार पाणिकुंडर भितर दैर्घ्य दे प्रस्त दे गभीरता देटा मुझे कह भी तुम्हें कर प्रति मीटर को मन को यार भितर पाखरे सीमेंट दबा लगी भितर पाखे सीमेंट दबा लगी अर्थात पार्श्वपृष्ठ कथा कहुई है पार्श्वपृष्ठ तल सीमेंट दबा लगी दुई टा पचास पैसा हिसाब से कत खर्च हे प्रथम जो मूल्य दे देख एल ए बी एच दे फर्मूला पकड़ पार्श्वपृष्ठ तल टू होल इंटु एल ए प्लस बी इंटु एच ए पकेला कौन पाइजे ना पार्श्वपृष्ठ तल पाइल से कह ये दुई टा पचास पैसा हिसाब से कत खर्च हे जीत पाइव से दुई टा पचास गुणीदेव जहाँ पाव तुम आंसर पाई बुझिपार पाने परवर्त क्वेश्चन एगार नंबर देख आयत घनर एक आयत घनर समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल दे सतश वर्ग सेंटीमीटर यार दर्घ्य प्रस्तर दुई गुण उच्चतार अर्धे गले आयत घनर घनफल के देख से कह दर्घ्य प्रस्तर दुई गुण मन को जहाँ दे कह दर्घ्य प्रस्तर दुई गुण जब नौ दर्घ्य को एल ए प्रस्त को बी आच्चता को एच ए नौ थे कौन एल ए जे हो जाए लिखिपर से कह प्रस्तर दुई गुण प्रस्तर के बी दुई गुण नी है आउ कौन अच्छी भले से देख आउ कौन कह से कह उच्चतार उच्चता प्रस्तर अधिक भले से देख दर्घ्य प्रस्तर दुई गुण आ उच्चता प्रस्तर अधिक उच्चता कहले एटा बी अच्छे मन को उच्चता कहले कौनटा अच्छी ना उच्चता प्रस्तर अधिक एच ए जे बी बाय टू अच्छे है ये कौन कर मानने आयत घनर घनफल बाहर कर प्रथम देख कौन करवा सतश दे अर्थात टू होल इंटु आम दे कौनटा टू होल इंटु एल ए बी प्लस बी एच ए प्लस एच एल ए के सतश है टू होल इंटु एल ए बी एल ए मूल्य लिखले के एल ए मूल्य लिखे टू बी तापर है बी प्लस बी को बी लिखले एच ए मूल्य के पाइले ना बी बाय टू प्लस एच ए मूल्य लिखे के बी बाय टू एल जे लिखे के टू बी देखिपार ए मूल्य के सतश पे बुझीपुर थोड़ा के टू होल रखिले ये टू बी स्क्वायर यहाँ है बी स्क्वायर बाय मैं से देख हाँ बी स्क्वायर बाय टू यहाँ है के टू टू कैनसल बी स्क्वायर ये कतना सतश है अच्छा दुई ने सेपटे हरिदे दी दुई ने सेपटे हरिदे गोटे काटिके हरिदेल के तीन सौ पचास पाईल लस अनुपात के देख सब गुड़ार दुई एटाला दुई जन चार बीर स्क्वायर प्लस बीर स्क्वायर एटाला के दुई के दुई सरी हाँ दुई के दुई मैंने टू बीर स्क्वायर है कतना तीन सौ पचास मिसे दुई देख चार दुई छे सात सेभेन बीर स्क्वायर बाय टू है कतें तीन सौ पचास देखिपर तेल बी रोजगार के तीन सौ पचास गुण दुई बाय सात है अच्छा तो कैनसल कले के सात कटे सत पंच पैंतीस पचास पाइल तेल बी रूल्य के शहे सरी बी स्क्वायर है शहे बी हो शहे वर्गमूल के पाइल ना सरी दस बुझिपार तो नोट कर दिवा तेल बी रूल्य के पाने बी रूल्य पाइले के दस
ବିରେ ମୂଳ ଦଶ ହେଲେ ସେ କହୁଛି କ'ଣ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପ୍ରସ୍ତର ଦୁଇ ଗୁଣ ଥିଲା ତ ଏଲେ କେତେ ହେଇଯିବ ଟୁ ବି ଥିଲା ଦୁଇ ଗୁଣ ଦଶ ହେଲା 20 ଲେଖିବା ଆଉ ପ୍ରସ୍ତର ଅର୍ଧେକ ଥିଲା ବୁଝିପାରୁଛ ଉଚ୍ଚତା ଯେ ଏଚ ଏ ଲେଖିବା ଯେ ଏଲେ ବାଏ ସରି ବି ବାଏ ଟୁ ମାନେ ପାଞ୍ଚ ହେଲା ଦେଖ ଏଲେ ପାଇଲ ଏଚ ଏ ପାଇଲ ବି ପାଇଲ ଆୟତନ ବାହାର କରି ଏଲେ ଗୁଣନ ବି ଗୁଣନ ଏଚ ଏ ପକେଇ ବାହାର କରିବ ନିଜେ କାଲକୁଲେସନ୍ କରିବ ହେଲା ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କେସେ ଆଉ କେତେଟା ରହିଲା ପାଞ୍ଚଟା ରହିଲା ଆଉ ଏଇଟା ସରିଲା ଏଇଟା କରିବା ଦେଖ ସେ କହୁଛି ଗୋଟିଏ ସମଘନର ବୁଝ ଗୋଟିଏ ସମଘନର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଅନ୍ୟ ଦୁଇଟି ସମଘନର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସଙ୍ଗେ ସମାନ ହେଲେ ଦୁଇଟି ସମଘନ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଦେଇଛି ହେଲେ ପ୍ରଥମ ସମଘନ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ ଏଇଟା ବହୁତ ସହଜଟା ଦେଖ ପ୍ରଥମ ସମଘନ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପଚାରିଛି ମନେ କରା ଯେ ପ୍ରଥମ ସମଘନ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ ହେଲା ନା ଇଏ ତମେ ପାଇଯିବ ସରି ହଁ ସେ କହୁଛି ଦୁଇଟା ଇଏ ଆର ମନେ କହ ସେ କହୁଛି ଗୋଟିଏ ସମଘନର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଅନ୍ୟ ଦୁଇଟିର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳର ସମଷ୍ଟି ସହିତ ସମାନ ମାନେ ଆମେ ଲେଖିବା ପ୍ରଥମଟା ବାହାର କରିବା ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ ବାହାର କରିବା ଛଅ ଗୁଣନ ବାହୁର ସ୍କୋୟାର ଯେ କରିପାରିବା ଛଅ ଗୁଣନ ଚବିଶର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଛଅ ଗୁଣନ ବତିଶର ସ୍କୋୟାର ବୁଝିପାରୁଛ ଛଅ କମନ ଆଣି କାଟିଦେଲେ ରହିଲା କେତେ କହିଲେ ଦେଖିବା ନା ଏର ସ୍କୋୟାର ଏଇଟା କେତେ ନା ଚବିଶର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବତିଶର ସ୍କୋୟାର ବୁଝିପାରୁଥିବ ତାହେଲେ ଇଏ ହେଇଯିବ କେତେ ଚବିଶ ସ୍କୋୟାର ବାହାର କରିବ ବତିଶ ସ୍କୋୟାର ବତିଶ ସ୍କୋୟାର ବାହାର କରିବ ତା'ର ମିଶାଇକି ବର୍ଗମୂଳ ନେଲେ ଏର ମୂଲ୍ୟ ପାଇଯିବ ସେ ପଚାରିଛି ଏର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ଏମିତି 12 ନମ୍ବର କରିବ 13 ନମ୍ବର ଦେଖିବା ଯେ ସେଇଭଳିଆ ଦୁଇଟି ସମଘନର ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳର ଅନ୍ତର ଦେଇଦେଇଛି କେତେ ନା କେତେ ଦେଇଦେଇଛି 1050 ହେଲେ ସେମାନଙ୍କ ବାହୁ ଦୈର୍ଘ୍ୟର ଅନୁପାତ ଦେଇଦେଇ ଯେତିକି ହେଲେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର ଆଚ୍ଛା ଦୁଇଟା ବାହୁ ଯଦି ନେବା ସମଘନର ଗୋଟେ ହେଲା ମନେ କରା ଯେଉଁ ଏ ୱାନ୍ ନେଇଯାଅ ଏ ୱାନ୍ ହେଲା କେତେ 4x ଆଉ ଏ ଟୁ ହେଲା 3x ସେ ପଚାରିଛି ଦେଖ ଅନ୍ତର ପଚାରିଛି ମାନେ ଛଅ ଗୁଣନ ମନେ ଛଅ ଗୁଣନ ଏର ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଛଅ ଏ ୱାନ୍ ସ୍କୋୟାର ଛଅ ଗୁଣନ ଏ ଟୁର ସ୍କୋୟାର ହେଲା କେତେ ନା 1050 ଦେଖ 1050 ଅଛି ତ ଛଅ କମନ ଆଣିବା ଯଦି ଏ ସ୍କୋୟାର ମୂଲ୍ୟ ପକେଇଦେବେ କେତେ ନା 4x ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଏଇଟା ହେଲା 3x ସ୍କୋୟାର କେତେ ହେଲା ନା 1050 ଏଇଟା 1000 ହେଲା 16 ବେଳେ ଦେଖ 6 ବେଳେ ଦେଖାହେଉଛି ଏଇଟା କ'ଣ ହେଇଗଲା 6 ସେପଟେ ହରିଦେବା 4 ସ୍କୋୟାର ହେଲା 16 ଦେଖିପାରୁଛ 16x ସ୍କୋୟାର ଏଇଟା ହେଲା କେତେ ନା 9x ସ୍କୋୟାର ହରିଦେବା ଯଦି 1000 ଦେଖ ଯଦି ହରିଦେବା ତା ଦେହରେ କ'ଣ ହେବ 1000 50 ହେଲା 1050 କେତେ ରେ 6 ହରିଦେବା ତାହେଲେ କେତେ ଫେଡ଼ିଲେ ପଟେ କେତେ 9 7 16 7 ଏକ୍ସର ସ୍କୋୟାର ଏଇଟା ହେଇଯାଉଛି କେତେ ଏପଟରେ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଦେଖ 6 × 6 ଆମେ ଦେଖିବା ଯଦି କାଟିଲେ କେତେ ହେଉଛି ରଖିଦେବ ସେତିକି ନହେଲେ 1050 ବା ଏକାଥରେ କାଟିବ ଆଉ କ'ଣ ହେଲେ ଏତିକି ପାଇଲ ଦେନ୍ ଏଇଟା କହିବା ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ଖାଲି ହେଇଯିବ କେତେ ଲେଖିପାରିବା 1050 ବାଏ 6 ଥିଲା ଗୁଣନ 7 କଲେ 7 କାଟିଲେ 1500 × 105 1550 ଆଚ୍ଛା 6 କାଟିଲେ 2500 × 150 25 ପାଇଲେ ହେଲା ତାହେଲେ ଏକ୍ସ କେତେ ହେଇଯିବ 2500 ବର୍ଗମୂଳ ହେଲା 5 ଏକ୍ସ ମୂଳ 5 ପାଇଲ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାହୁ ବାହୁ କଥା କହିଲେ ଗୋଟେ ହେଲା 4x 4 × 5 ପକେଇ ବାହାର କରିବ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା 3 × 5 ପକେଇ ବାହାର କରିବ 14 ନମ୍ବର ଦେଖ ଏକ ଆୟତଘନର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପ୍ରସ୍ତ ଉଚ୍ଚତର ଅନୁପାତ ଦେଇଦେଇଛି ସମଗ୍ର ପୃଷ୍ଠତଳ ଏତିକି ହେଲେ ଘନଫଳ କେତେ ପୂର୍ବରୁ ବିନ୍ଦା କରିସାରିଛି ଗୋଟେ ପିଲାମାନେ ହେଲା ଦେଇଦେଇଛି ଦେଖ କ'ଣ କରିବା କ'ଣ କରିବା ଦେଖ ଏଲେ ଦେଇଦେଇଛି ଏଲେ କେତେ ଲେଖିପାରିବେ ଏଲେ ଜାଗାରେ 6x ବି ହେଲା 5x ଆଉ ଏଚ୍ ହେଲା କେତେ ଅଛି 4x କା ଏ ବି ସେ ନେଇପାର ସେ ଦେଇଦେଇଛି ଏତିକି ଅର୍ଥାତ୍ ସେ ଦେଇଦେଇଛି 2 × ଏଲ୍ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏଲ୍ ଏ ଇଣ୍ଟୁ ବି ବୁଝିପାରୁଛ ଏଲ୍ ଏ ବି କହିଲେ ଏଇଟା କେତେ ଅଛି ନା 6x × 5x ପ୍ଲସ୍ ବି ଏଚ୍ 5x × 4x ପ୍ଲସ୍ 4x × 6x ଏତିକି ଅଛି କେତେ ହେଇଅଛି ନା ଦେଖିପାରୁଥିବ 3 3 ଏତିକି ହେଲା
ताले टू लाइक छपंजा तीस एमते करते गोटे चौस्तरी ना के बाहर था गोटे चौस्तरी एक्स स्क्वायर है केतना तीन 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 शून शून सरी दीटा शून है आपको समाधान कला एक्स मूल्य सेपटे हरीदे रुटेपट रुट बन गला कौन एक्स मूल्य पाइल एक्स पाइला सिक्स एक्स बाहर कर फाइव एक्स फोर एक्स बाहर कल तर घनफल बाहर कर बुझिपार ये सब लुहा छड़ दर्घ्य मैंने कर्ण कथा कह मान सर्वाधिक उच्चता कथा कह दूरता कथा कह कर्ण मान ये सूत्र बाहर कर दिया है जोटा दे दी कोड़ी स्क्वायर प्लस षोहल स्क्वायर प्लस एचर के बारर स्क्वायर वर्गमूल ना पाई है। परवर्त क्वेश्चन गोटे आयताकार दर्घ्य प्रस्त उच्चतार समि दे कर्ण देते कि समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल के बहुत सहज क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन टाइम देख से कह दर्घ्य प्रस्त उच्चता दे मैंने मन कर जाओ ए प्लस बी प्लस सी दे के कहला देखिए ना उन्नीस आर्ण कथ कह एक भले से देख कौन कह कर्ण दे के आम फर्मूला अच्छे ए क्यू प्लस बी क्यू सरी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर वर्गमूल होगा केतना देते फाइव रूट फाइव दे मु स्क्वायर कर दे कहीं जो वर्गमूल था वर्गटा उठेगा एक स्क्वायर कर दिगला बुझिपार एक कर स्क्वायर वर्गर था वर्गमूल आर स्क्वायर ना दुपट स्क्वायर नहीं दे बुझिपार पाइले कौन ना ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर के पाँच पंचा शहे पचीस पचीस पंचा शहे पचीस पाइल एति पाइल से पचार समग्र पृष्ठतल क्षेत्रफल तो आमर एतिकर स्क्वायर बाहर करवा बुझागे मान ए प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर फर्मूला कौन कि पिला ना ए स्क्वायर बुझ प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस टू होल इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस सी एतिक एपटू नहीं आसे बामपटू नहीं कौन ये देख टू होल इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस सी आ रहा के ना ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर तो लिखिपर आर मूल्य जे के आर मूल्य के पाइ ना ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर के पाइ आम कितने पाइ पांच पचीस पंच शहे पचीस पाइ कर्ण पाई है अच्छा मूल पकईद आर मूल पकईद देखी पार्छ आर मूल पकईद आर मूल पकईद है भले से मैच कर दिए कौटे मिस्टेक है कि तीन सौ एकसठ पचीस कर्ण ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस टू होल इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए प्लस बी होल स्क्वायर फर्मूला अच्छा कर्ण स्क्वायर है पाँच पचीस पंच शहे पचीस नहीं गले ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर पचीस पाइले देन आर जोड़ा था दर्घ्य प्रस्त उच्चतार समि हाँ मूल पकईद देखी पार्छ आर मूल पकईद आर मूल पकईद है आर मूल्य पाइचे आम ये पाइचे देखी पार आर मूल्य भी पाइच है पक जहाँ से लिखीद ये पाइल बुझिपार सरी से टे मिस्टेक है फर्मूला गोटे भूल पकईदे है फर्मूलाटा कौन था कहल जोटा पकई थे ठीक बाहर था फर्मूला था ए प्लस बी प्लस सी होल क्यू फर्मूलाटा माइनसटा प्लस माइनस लिखी दे थी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर यहाँ प्लस था टू होल इंटु ए बी प्लस बी सी प्लस सी एति मूल्य तुम बाहर करा के नहीं आस मैंने यहाँ है कथा टू होल इंटू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए जो कहते ना ए प्लस बी प्लस सी होल स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर होल इंटू प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर आर मूल्य के उन्नीस स्क्वायर आर है कत शहे पचीस फेड़ जी पाए से ठीक अच्छे तापर देखिए षोल नंबर सर सतर नंबर लास्ट क्वेश्चन तो सतर अठर दुईट समघनर घनफल समष्टि से मानक बाहूर दर्घ्य पचार अनुपात दे देख से दुटा बाहू दिन हो गोटे थ्री एक्स
ଆଉଟା ନେଇଛେ କେତେ ନା 4x ନେଇଛେ, ସେମାନେ ଘନଫଳ ସମସ୍ତେ ଦେଇଛି, ମାନେ ଘନଫଳ ଗୋଟେ ହେଲା କେତେ ନା 3x ସ୍କୋୟାର କ୍ୟୁ ଗୋଟେ ଘନଫଳ, ଆଉ ଗୋଟେ ଘନଫଳ ହେଲା 4x କ୍ୟୁ, ସରି 4x କ୍ୟୁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ପିଲାମାନେ ଏତିକିର କ୍ୟୁ ହେଲା କେତେ ନା 5824 ହେଲା। ଆଚ୍ଛା ତା କରିବା ମନକୁ ଆକୁ କରେ 27 x କ୍ୟୁ, ଏଇଟା ହେଲା କେତେ ନା 64 x କ୍ୟୁ ହେଲା କେତେ ନା 5824 ମିଶାଇଲେ କେତେ ହେଇଗଲା ଦେଖ ନା କେତେ ଇଏ ଅଛି 41 7 4 11 14 8 9 41 x କ୍ୟୁ ହେଲା କେତେ ନା 5824 ହେଲା। ତାହେଲେ x କ୍ୟୁ ହେଇଯିବ କେତେ ନା 5824 ବାଏ 91। ଆକୁ ସମାଧାନ କଲାପରେ ବୁଝ, ଆକୁ ସମାଧାନ କଲାପରେ ଯାହା ପାଇବ ସେଇଟା କ'ଣ, x କ୍ୟୁ ପାଇଲ, ତାର ଘନମୂଳ ନେଲେ, ତିନିଟାରୁ ଗୋଟାଏ ନେଲେ କ'ଣ ପାଇଯିବା ନା ଆମେ x ମୂଳ ପାଇଗଲ। x ପାଇଲା ପରେ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପଚାରିଛି, 3x ବାହାର କରିବ, ଆଉ ହେଲେ 4x ବାହାର କରିବ ହେଲା। 8 ଦେଖ, 2 ସରି 3 ଭୂମିର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଦେଇଦେଇଛି ହେଲେ ଘନ, ହଁ ଆରେ ଦେଖ ଭୂମିର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଦେଇଛି ମାନେ କ'ଣ କି, ମାନେ ବାହୁର ସ୍କୋୟାର ଦେଇଦେଇଛି, ଆର ବାହୁ କେତେ ହେଇଯିବ ନା 9 ଅଛି, ପ୍ରଥମର ବାହୁ କେତେ ହେଇଯିବ ନା 9 ଘନମୂଳ ନେଲେ 3 ପାଇଗଲ, ଆର ବାହୁ ହେଇଯିବ କେତେ 16 ଘନମୂଳ ନେଲେ, ସରି ବର୍ଗ, ସରି ବର୍ଗମୂଳ ନେଲେ କେତେ ପାଇଲେ ନା 4 ପାଇଲ, 25 ବର୍ଗମୂଳ ନେଲେ କେତେ ପାଇଲେ ନା 5 ପାଇଲେ, ତିନିଟା ବାହୁ ପାଇଗଲ। ଇଏ ତିନିଟାଙ୍କ ଘନଫଳ ମିଶିଲା ପରେ ଅନେକ ବଡ଼ ସମଘନର ଘନଫଳ ସହିତ ସମାନ, ମନେକର ଯେଉଁ ଇଏର ଆଉ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଘନ କହିଛି ସମଘନର ଘନଫଳ ବା ବାହୁ ନେଉଛନ୍ତି ଇଏ, ତା'ର ଘନଫଳ କେତେ ଏ କ୍ୟୁ, ଏ କ୍ୟୁ ଯେ କ'ଣ 3 x² + 4 x² + 5 q, ଏହାକୁ ସମାଧାନ କରିବ ହେଲା, ବା ଏ କ୍ୟୁ କେତେ ହେଇଗଲା ଲେଖିପାରିବ 27 + 16 + 125 ଦେଖିପାରୁଥିବ ଏତିକି ଲେଖିଲେ, ତ ଖାଲି ଇଏ କେତେ ହେଇଯିବ, ଏ ଯେଉଁ ରୁଟ୍ ଥିଲା କ'ଣ ସେ ପ୍ରପଳାର ଘନମୂଳ ହେଇଯିବ, ବୁଝିପାରୁଛ, ଏମିତି ନେଇ କରିବ, ନ ଆସିଲେ କମେଣ୍ଟ କରିବ ହେଲା।